क्या हम सिर्फ 1000 रुपए में ए से लेकर जेड तक हर अल्फाबेट से कोई ना कोई डिश खा सकते हैं? तो सबसे पहले हम खाएंगे सबसे मुश्किल लेटर्स क्यू, डब्ल्यू, एक्स, वाई और जेड, जिसमें क्यू से है कैसेडिला, यम्मी है यार। W से वाटरमेलन, और भाई X से मुझे लिटरली कुछ भी नहीं मिला, इसलिए हम उसे लास्ट में देखेंगे। Y से योगर्ट, और Z से है ये जुकीनी। भाई ये तो खीरे जैसा है। और अब खाते हैं अपने कुछ स्टार्टिंग के अल्फाबेट। A से एप्पल, B से बर्गर, C से कॉर्न और D से धोखा, ओ सॉरी ढोकला। F से फ्रूटी, G से गोलगप्पे, H से हाका नूडल, I से आइसक्रीम, और धीरे धीरे मैंने बाकी सारे अल्फाबेट्स भी खा लिए। तो गाइस 20 अल्फाबेट्स हो चुके हैं कंप्लीट, और 5 अल्फाबेट्स की मैं लेके आऊँ ये टॉफीज। बस एक X से ही कुछ नहीं मिला, इसलिए मैंने X ही खा लिया।